अब तक आप जान चुके होंगे कि कोरोना का वायरस बेहद बेरहम और शातिर है। ये किसी को नहीं छोड़ता, खासकर उनको तो बिल्कुल नहीं जो इसे हल्के में लेते हैं, जानबूझकर लापरवाही बरतते हैं। और इसी का नतीजा है कि दुनिया भर में ओमिक्रॉन की नई लहर इस वक्त देखने को मिल रही है। ये है सौम्या स्वामीनाथन, सेहत पर नजर रखने वाली विश्व की सबसे बड़ी संस्था WHO की चीफ साइंटिस्ट। सौम्या ने कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर एक बड़ी चेतावनी दी है। ट्विटर पर लिखा है, ओमिक्रॉन कोई आम सर्दी खांसी नहीं है। इसकी वजह से स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा सकती है। ये बेहद जरूरी है कि मरीजों की जांच, उनको सलाह देने और उनकी निगरानी के लिए व्यापक इंतजाम किए जाए, क्योंकि ओमिक्रॉन की लहर अचानक और बहुत बड़ी हो सकती है। WHO को ये चेतावनी इसलिए देनी पड़ी क्योंकि दुनिया भर में लोग अभी भी खतरे की अनदेखी कर रहे हैं, मास्क नहीं पहन रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे, वैक्सीन लेकर खुद को पूरी तरह सुरक्षित मान रहे हैं। इसी का नतीजा है कि ओमिक्रॉन की लहर अब सुनामी में बदलती दिखाई दे रही है। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक अकेले 3 जनवरी को अमेरिका में 10,82,549 नए मरीज मिले, जबकि 827 लोगों की जान गई। बड़ी बात यह है कि अमेरिका में कोविड-19 के जितने भी नए मरीज मिल रहे हैं, उनमें से 95% में ओमिक्रॉन वेरिएंट की पुष्टि हो रही है। There's no excuse for anyone being unvaccinated. This continues to be a pandemic of the unvaccinated. अमेरिका की तरह ही यूरोप के भी कई देश इस वक्त ओमिक्रॉन की मार से कराह रहे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना की रफ्तार: ब्रिटेन 2,18,724 नए केस, मौतें 48। फ्रांस 2,71,686 नए केस, मौतें 351। स्पेन 1,17,775 नए केस, मौतें 116। इटली 1,70,844 नए केस, मौतें 222। दुनिया के इन सभी बड़े देशों में ओमिक्रॉन अब स्वास्थ्य सेवाओं का इम्तिहान ले रहा है। ब्रिटेन में तो मरीजों के लिए अस्पताल कम पड़ गए हैं। मामूली रोगियों को तो छोड़िए, गंभीर रूप से बीमार मरीजों को भी बेड नहीं मिल रहे। इन सभी देशों में कोरोना की चेन को तोड़ने के लिए सख्त प्रतिबंध लगाए गए हैं। वैक्सीन की बूस्टर डोज दी जा रही है, लेकिन अब मामला हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है। There is no easy answer to a problem like Omicron. There's no easy lockdown. There's no easy restriction on people's lives or livelihoods. And the best thing I think we can do now is to continue to follow the guidance, protect our NHS in the way that we are, increase the support that we're giving to the NHS. कोरोना को लेकर भले ही दुनिया चीन को कोसती हो, लेकिन आज चीन ही इस जानलेवा वायरस से लड़ने का तरीका भी दुनिया को सिखा रहा है। चीन के शियान में कोरोना के सिर्फ 3 मामले सामने आने के बाद 10 लाख से भी ज्यादा आबादी वाले शहर को 2 हफ्ते के लिए पूरी तरह बंद कर दिया गया। ये कदम जीरो कोविड पॉलिसी के तहत उठाया गया है। इसी पॉलिसी की वजह से चीन में कोरोना महामारी की शुरुआत से अब तक सिर्फ 1,02,841 लोग वायरस से संक्रमित हुए हैं और महज 4,636 लोगों की मौत हुई है। ABP न्यूज आपको रखे आगे।